दिल को सताए इश्क इश्क, जान गवाए इश्क इश्क, एक दिन है किसे क्या कहूँ, इश्क है। चुतिया समझा मेरे को? हाँ, चुतिया समझा क्या? इश्क है हाँ यही इश्क। फिर देखो तो डॉक्टरों ने भी हाथ खड़े कर दिए होंगे, बोला होगा इस बीमारी का इलाज नहीं है वहाँ की लोड़ी का। चला भाई गया तो हमारे तीनों चरण स्पर्श करो, डोगी स्टाइल में उल्टा लेट जा, 2 झटके वहाँ पे पड़ेंगे और यहाँ से चलेगी कीटनाशक पिचकारी सीधे तेरे गले में, सुबह तक आराम लग जाएगा मादर चोर।